गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, माय नेम इज़ आदेश कुमार। आई एम रियलमी रियल एडवाइज़र। हम आज बात करने वाले हैं रियलमी N1 सोनिक इलेक्ट्रिक टूथब्रश के बारे में, जो कि अभी लॉन्च हुआ है। इसको टाइम भी हो गया है आके मार्केट में। वो बहुत ही बेस्ट है, न्यू प्रोडक्ट है गाइस। और आज हम इसके फीचर्स के बारे में कुछ बात करेंगे। ये इसका ब्रेसेस है और इसमें आपको ये लगा देने के बाद आपको इसमें अभी इसके फीचर्स के बारे में बात करेंगे। इसमें मिलता है आपको 20,000 हाई फ्रिक्वेंसी पर मिनट का मोटर मिलता है, जो 20,000 हाई फ्रिक्वेंसी पे चलता है गाइस, और बिल्कुल भी आवाज़ नहीं करता। बहुत ही बेस्ट है, जिसमें कि आपको 3 मोड मिलते हैं। इसमें आपको बता देता हूँ मैं, जिसमें कि फर्स्ट मोड है इसमें फर्स्ट मोड मिलता है आपको सॉफ्ट मोड, और सेकंड नंबर पर आपको मिलता है इसमें क्लीनिंग मोड, जो आप रेगुलर करते हैं बेटर क्लीनिंग, और थर्ड नंबर पर आपको मिलता है इसमें पॉलिश मोड गाइस। और इसमें आपको ब्लू रिमाइंडर भी दिया है, बहुत ही बेहतरीन है। और इसमें आपको ब्लू रिमाइंडर से आपको पता चलता है कि हमारा ब्रेसल्स घिस रहा है और इसको चेंज करने का टाइम आ गया है। आपको ब्रेसल्स चेंज करने की ज़रूरत है, ओनली मोटर चेंज नहीं करने का। और बहुत ही इसका आप अभी चार्जिंग के बारे में इसकी बात करते हैं, जिसमें आपको और एक चीज़ बता दूं मैं आपको, इसमें ब्रेसल्स में क्या मिलता है। इसमें मिलता है आपको 2.99% एंटी बैक्टीरिया ब्रेसल्स मिलते हैं गाइस, जो आपके टूटने के बाद, पेट में जाने के बाद भी बच्चे को किसी को भी कोई प्रॉब्लम नहीं होएगा। और अभी हम बात करते हैं इसकी बैटरी के बारे में, जो कि इसको चार्जिंग टाइप सी दिया है। 4 आवर्स चार्ज करने पर 130 डेज का बैटरी लाइफ मिलता है गाइस, बहुत ही बेटर है। और आपको IPX7 वाटर रेजिस्टेंस भी दिया है गाइस, बहुत ही बेहतरीन है। थैंक यू।